friends, how are you? Great, all of you. I, Dr. Vijayan Singh. Today I want to discuss here another important cloning vector, and that cloning vector is known as yeast artificial chromosome vector, that is YSC. So today we are talking about the yeast artificial chromosome vector, that is known as YSC vector. What is YSC vector? What is their structures? What is their advantage? Today, we have to discuss about the various points regarding the YSC. YSC are linear plasmid vector. YSC, Y means yeast, A means artificial, and C means chromosome. YSC are the linear plasmid vector. Linear means rekhi. जो YSC होते हैं linear plasmid vector होते हैं that behave like yeast, कि वैसे ही व्यवहार करते हैं जैसे कि yeast chromosome करते हैं. So this is the first information regarding the yeast chromosome, yeast artificial chromosome vector is that YSC are the linear plasmid vector. YSC क्या होते हैं? रेखीय plasmid vector होते हैं, बाहक होते हैं, वैसे ही व्यवहार करते हैं जैसे कि yeast chromosome करता है, yeast का chromosome करता है. इसलिए इसका नाम ही रखा गया है यीस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम वेक्टर. टिपिकल वाईएससी, एक जो विशिष्ट वाईएससी होता है जिसका नाम है एग्जांपल PYSC3. ये टिपिकल वाईएससी, टिपिकल वाईएससी का मतलब होता है विशिष्ट वाईएससी. विशिष्ट वाईएससी एग्जांपल है PYSC3 कंटेन द फॉलोइंग फंक्शनल मॉड्यूल. तो जो एक विशिष्ट वाईएससी होता है इसका नाम है PYSC3 धारण करता है फॉलोइंग माने नीचे दिए गए फंक्शनल मॉड्यूल. फंक्शनल माने होता है क्रियात्मक मॉड्यूल, मींस दैट इज द मॉडल फ्रॉम द ईस्ट क्रोमोसोम. इस तरह से जो PYSC3 है वो कंटेन करता है, यानी धारण करता है निम्नलिखित मॉडल जो कि ईस्ट क्रोमोसोम से मैच करते हैं. ठीक है, सो दे आर गोइंग टू बी कंटेनिंग द फॉलोइंग फंक्शनल मॉड्यूल फ्रॉम द ईस्ट क्रोमोसोम. जो फंक्शनल मॉड्यूल आप यहाँ पर देख रहे हैं ये ईस्ट क्रोमोसोम से संबंधित हैं, या दूसरे शब्दों में कह सकते हो कि दे आर बिलोंगिंग टू द ईस्ट क्रोमोसोम. अब देखिए तो इसके अंदर बहुत सारे संरचना पाई जाती है. देर आर सो मेनी स्ट्रक्चर दैट इज फाउंड अंडर द हेडिंग ऑफ द ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम वेक्टर. सो आई वुड लाइक टू डिस्कस हियर द वेरियस पॉइंट रिगार्डिंग द ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम वेक्टर. सपोर्ट नंबर वन, ARS सीक्वेंसेस. ARS ऐसे नाम है, A means autonomously, R means होता है replicating, S means होता है sequences. ARS sequences is the region that is found here, they are meant for the replication of DNA, replication of this plasmid. CEN4 sequences that is related to the centromere function. These are the two diagrams which you are going to observe here. They are known as genetic map of your YSC vector. Figure का नाम है जेनेटिक मैप ऑफ जेनेटिक मैप ऑफ YSC वेक्टर. इसमें हमने क्या दिखाया है कि जो जेनेटिक मैप होता है इसका YSC वेक्टर का, आप देख रहे हैं इसे द सर्कुलर डबल स्ट्रैंडेड DNA मॉलिक्यूल. दिस रीजन फ्रॉम दिस टू दिस, यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो रीजन है, यू आर गोइंग टू ऑब्जर्व हियर दिस रीजन एंड हियर यू कैन ऑब्जर्व फ्रॉम दिस. दे आर नोन एज व्हाट? दे आर नोन एज प्लाज्मिड एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन. ठीक है, एंड दिस इज द ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन रीजन. दिस इज नोन एज ORI, दैट इज द ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन. दिस इज द रीजन ऑफ द सेंट्रोमियर एंड दिस इज द रीजन ऑफ टेलोमियर. बिकॉज दिस इज व्हाट, this is the yeast artificial chromosome. You know, chromosome containing the centromere. This is the origin of replication. This is the telomeric region of the chromosome. That is the yeast artificial chromosome. This is the structure of the yeast artificial chromosome. If you are going to observe the structure of, this is the yeast artificial chromosome. Yeast artificial chromosome. So it is very important. You know about chromosome. Chromosome में centromere पाया जाता है, telomere पाए जाते हैं, linear यहाँ पर circular DNA molecule दिखाया जा रहा है. This is the structure of the yeast artificial chromosome.
They are in the form of the circular double-stranded DNA molecule. They have containing the centromere. You can also observe the vagina replication, and this is the region of the telomere that is found in the, in this particular yeast artificial chromosome. This is the YAC vector. You can observe that this region is known as vagina replication, that is the ORI. You can say ORI here. And this is the plasmid antibiotics resistant gene. Either the, they are containing the AMPR or they are containing the ETR. But we have to be keeping in mind that they are going to be containing the genes for the antibiotic resistance. So this is the information regarding the yeast artificial chromosome vector. अगर हम इस आर्टिफिशियल क्रोमोसोम वेक्टर की बात करें तो पॉइंट वाइज आप दिमाग में फिट कर लीजिए, यू हैव टू बी कीपिंग इन माइंड दैट वाईएसी आर लीनियर प्लाज्मिड वेक्टर. तो सबसे पहला पॉइंट क्या होगा, ये कि लीनियर प्लाज्मिड वेक्टर होते हैं. फिर दूसरा है कि दैट बिहेव लाइक ईस्ट, ये कैसे व्यवहार करते हैं, ईस्ट क्रोमोसोम की तरह करते हैं. टिपिकल वाईएसी का एग्जांपल क्या है, PYAC3 है. इसके अंदर फॉलोइंग फंक्शनल मॉड्यूल होते हैं, ये जो मॉड्यूल है ये ईस्ट क्रोमोसोम से लिया गया है. ठीक है, नेक्स्ट हम आगे डिस्कशन करते हैं और इसका एडवांटेज क्या है, हम इसकी बात नेक्स्ट करते हैं इसकी जस्ट बाद. सो दिस इज द इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग दिस, सम इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द स्ट्रक्चर एज वेल एज इट्स एडवांटेज वी विल डिस्कस लेटर. नाउ वी मूव फॉरवर्ड, अब इसके आगे की बात करते हैं. इसके पहले आप सभी ने ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम वेक्टर के स्ट्रक्चर को ऑब्जर्व किया, अपने वाईएसी क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर्स को ऑब्जर्व किया. वाईएसी क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर्स में क्या क्या चीज़ें पाई जाती हैं, इस आर्टिफिशियल क्रोमोसोम वेक्टर्स में कुछ पॉइंट का डिस्कशन हमने किया था इसके पहले. बाकी जो भी चीज़ें जो भी उसमें उसके स्ट्रक्चर से संबंधित पाई जाती हैं उनका वर्णन यहाँ कर रहे हैं. वी आर गोइंग टू डिस्क्राइब सम इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग द वाईएसी वेक्टर एज वेल एज रिगार्डिंग द वाईएसी क्रोमोसोम, बिकॉज द ईस्ट आर्टिफिशियल वेक्टर्स दे आर गोइंग टू बी form from the yeast artificial chromosome that is working as a vector here, and they are looking like the yeast. Telomeric sequences पाए जाते हैं, next point है from yeast chromosome. Telomeric sequences कहाँ से होते हैं, yeast chromosome से होते हैं. Telomeric sequences from the yeast chromosome at the two end, मतलब जहाँ पर telomere होता है, telomeric sequences are found there, and these telomeric sequences they are found from the yeast chromosome at the two ends. Again, the exonuclease action consisting of 20 to 70 tandem repeats of the six bases. तो जो telomeric sequences होते हैं yeast chromosome के, वो दो end में पाए जाते हैं. बनते कैसे हैं, exonuclease enzyme के action के द्वारा. उसमें लगभग 20 से 70 tandem वाले शीर्ष पर पाए जाते हैं repetition. टेंडम रिपीट्स का मतलब 20 से 70 जो होते हैं सीरीज पर होते हैं, रिपीटेशन होता है 6 बेसिस का, वो है सी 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 एंड ए. अगला है पी आर पी आई एंड यू आर ए 3 आई द टू सेलेक्टेड मार्कर पाए जाते हैं. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दिस इज द फर्स्ट एंड दिस इज द सेकेंड, दीज आर द टू टी आर पी आई एंड यू आर ए 3 ये दो सेलेक्टेबल मार्कर पाए जाते हैं. अगला है सिक्वेंसेस फ्रॉम ई कोलाई प्लाज्मिड, सीक्वेंसेस कैसे पाए जाते हैं, ई कोलाई प्लाज्मिड से पाए जाते हैं फॉर द सिलेक्शन एंड प्रोपेगेशन ऑफ ई कोलाई. जो सीक्वेंसेस होते हैं वो ई कोलाई प्लाज्मिड से मिलते हैं सिलेक्शन माने चेयर करने के लिए एंड प्रोपेगेशन माने फैलाव के लिए, क्योंकि इनको ई कोलाई सेल में ट्रांसफर करेंगे फॉर देयर प्रोपेगेशन. सीक्वेंसेस फ्रॉम ई कोलाई, ऐसे सीक्वेंसेस जो ई कोलाई से मिलते हैं, ई कोलाई प्लाज्मिड से मिलते हैं फॉर सिलेक्शन माने उनको चेयर करते हैं एंड प्रोपेगेशन में फैलाव करते हैं ई कोलाई. SUP4A सेलेक्टेबल मार्कर होता है वेयर डीएनए इंसर्ट इज इंटीग्रेटेड. SUP4 क्या है, सेलेक्टेबल मार्कर है जहां पर डीएनए को इंसर्ट किया जाता है और इंटीग्रेट माने एकीकृत किया जाता है. फर्स्ट वाईएसी वेक्टर जो है उसका नाम है PYAC3, इट इज एसेंशियली PBR322 प्लाज्मिड वेक्टर. प्रथम वाईएसी वेक्टर जो है उसका नाम है PYAC3,
ये सबसे पहले इट इज द एसेंशियली पीबीआर 322 प्लाज्मिक वेक्टर, ठीक है, ये कुछ स्ट्रक्चर से रिलेटेड था। इसका एडवांटेज बहुत इंपॉर्टेंट है। एडवांटेज क्या है? इट इज यूज फॉर क्लोनिंग वेरी लार्ज 100 टू 1400 किलो बेस पेयर डीएनए सेगमेंट्स। तो इसका एडवांटेज वाईएससी वेक्टर का ये है कि इस वाईएससी वेक्टर के द्वारा इट इज यूज बड़े यहां पे जो किया जाता है क्लोनिंग, माने क्लोनिंग करने के लिए वेरी लार्ज माने बहुत लंबे 100 से 1400 किलो बेस पेयर डीएनए के सेगमेंट्स की भी क्लोनिंग कर सकते हैं। सो इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरा है दे हेल्प इन मैपिंग, मैपिंग में मदद करते हैं कॉम्प्लेक्सेस में यूकैरियोटिक क्रोमोसोम की। जब यूकैरियोटिक क्रोमोसोम की क्रोमोसोम मैपिंग करते हैं तो उसमें ये हेल्प करते हैं। दीज आर द टू एडवांटेज ऑफ द वाईएससी वेक्टर, ठीक है। आई होप दैट यू मस्ट बी अंडरस्टैंड। इसके कुछ डिसएडवांटेज भी होते हैं। डिसएडवांटेज क्या होता है वो भी आप समझ लीजिए। क्लोनिंग एफिशिएंसी की बड़ी कम होती है वाईएससी वेक्टर की। द क्लोनिंग एफिशिएंसी ऑफ द वाईएससी वेक्टर्स आर वेरी लो, अबाउट 100 क्लोन्स पर म्यूजी डीएनए, याद रखिएगा। Thus they cannot be used for the complete generation of genomic libraries. इसलिए क्योंकि क्लोनिंग एफिशिएंसी कम होती है इसीलिए इनका यूज जो होता है कंप्लीट जनरेशन ऑफ जीनोमिक लाइब्रेरीज में नहीं करते हैं। इट इज नॉट पॉसिबल टू रिकवर लार्ज अमाउंट ऑफ प्योर इंसर्ट डीएनए फ्रॉम इंडिविजुअल क्लोन। कुछ इसके डिसएडवांटेज भी हैं, कुछ इसके एडवांटेज भी हैं। एडवांटेज याद रखिएगा, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। इट इज यूज फॉर क्लोनिंग वेरी लार्ज सीक्वेंसेस ऑफ डीएनए सीक्वेंसेस। इसका महत्व है कि वाईएससी क्लोनिंग वेक्टर के द्वारा बड़े लार्ज डीएनए सीक्वेंसेस की क्लोनिंग की जा सकती है। इसके द्वारा हेल्प माने मदद करते हैं मैपिंग में किसके कॉम्प्लेक्स माने जटिल यूकैरियोटिक क्रोमोसोम की। आपकी मैंने इसी तक के बारे में स्ट्रक्चर बता ही दिया। टेलोमेरिक सीक्वेंसेस कहाँ से मिलते हैं? इस क्रोमोसोम से मिलते हैं। द टू एंड्स जो होते हैं कि वो कैसे बनते हैं? जो न्यूक्लियस एक्सन के द्वारा बनते हैं, उनमें टेंडम रिपीट होती है। टी आर पी आई और यू आर ए क्या होते हैं? कुछ सेलेक्टेबल मार्कर होते हैं। सीक्वेंसेस कहाँ से लेते हैं? ये कोलाई प्लाज्मिड से। किसके लिए? सिलेक्शन के लिए, प्रोपेगेशन के लिए। बाकी ये सेलेक्टेबल मार्कर है और फर्स्ट वाई एस वेक्टर है PYSA3। आई होप दैट यू मस्ट बी अंडरस्टैंड अबाउट द वाई एस सी वेक्टर। आपको वाई एस सी वेक्टर समझ में आया होगा। लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो।